कि अगर मान लीजिए एकदम से अगर आपके घर के अंदर किसी मरीज को एकदम से बेहोश हो जाए, हार्ट बीट चलनी बंद हो जाए, तो आपको अगला स्टेप क्या करना है। तो उसका डेमोस्ट्रेशन हमारे साथ हमारी नर्सिंग एक्सपर्ट मंजू जी भी आपको देंगी कि सीपीआर घर में लोग कैसे करें। तो अब उसका डेमोस्ट्रेशन देखेंगे। लेटो बेटा फटाफट, जल्दी लेट जाओ सर, इधर पैर उधर, मैडम देखो जाओ, लेट जाओ। हाँ जी, डेमोस्ट्रेशन। सबसे पहले इसमें क्या किया जाता है कि कोई भी इंसान आपके घर में बेहोश हो गया, बेहोश हो गया, अब आपको ये नहीं पता कि ये क्यों बेहोश हुआ है। इसके अंदर सबसे पहले नाड़ी चेक करेंगे। चेक करें मैडम, पहले पल्स को देखें, यहां पर नाड़ी होती, पहचाने कि नाड़ी चल रही है या बंद हो गई है। सीपीआर बंद नाड़ी में ही दिया जाता है, अस्पताल लेके नहीं भागना है, ये करके अस्पताल लेके जाना है। लोग क्या करते हैं, घबरा जाते हैं, अस्पताल लेके जाते हैं, डॉक्टर कहता जी लाने में देरी कर दी, अब आपका मरीज नहीं बचा। ये सीपीआर के बारे में दुनिया का हर इंसान, डॉक्टर, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कहती है ये हर इंसान को आना चाहिए, क्योंकि आपको अपने प्रियजनों को अगर बचाना है तो ये आना चाहिए। तो आपने सबसे पहले हाथ की नाड़ी चेक करेंगे, इसके बाद गर्दन की नाड़ी चेक करेंगे। गर्दन की नाड़ी, यहां पर हाथ ला के देखें, अगर ये पल्स चल रही है, यहां पर अगर आपको धड़कन महसूस हो रही है तो इसका मतलब ये चालू है। अगर ये नहीं है तो क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, ऐसे दोनों हाथ को बनाएंगे, बनाइए मैडम, ये हाथ बनाए, छाती पर रखना है और पोजीशन बनानी है। हाँ, ऐसे क्रॉस करना है, ऐसे करके एक इंसान जो कर रहा है, आप अम्बू ले आए, अम्बू बैग ले आए, ऐसे रखने के बाद 30 बार, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27, इसको दबाना है, ये ठीक है, इसे दबा नहीं था मैं, 29 30 बार दबाने के बाद अगर हम देखें तो अस्पताल में हमें मिलता है अम्बू बैग ऑक्सीजन देने के लिए, क्योंकि हार्ट को क्या चीज चाहिए, ऑक्सीजन। लेकिन आप अपने प्रियजनों को इसके अंदर मुंह से मुंह 2 बार सांस दे दें, यानी तेज, फिर अब 30 बार मैडम एक बार करके दिखाएं, फिर उसके बाद फिर 30 बार करना है, करके दिखाइए दो तरफ से, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30, फिर क्या करना है, फिर उसके बाद माउथ से माउथ दिया, पल्स चेक करें, हाथ की भी और गर्दन की भी, लगभग लोगों के अंदर ये वापस आ जाता है। जैसे ही आ जाए, आ जाने के बाद अगला कदम, हनुमान राम जी अदरक और मिर्ची ले आए, जैसे आपने देखा कि हार्ट चालू हो गया, तुरंत उसके मुंह में अदरक का रस उसके मुंह में आपने डाल दिया और एक मिर्ची उसको चबाने को दे दी, बस। जैसे ये चबाएगा ये इंसान होश में आ जाएगा, क्योंकि हार्ट में जो रुकावट हुई थी, ब्लॉकेज, ये तुरंत वहां से ब्लॉकेज को खोल देगा, इसकी होश वापस आ जाएगा। यानी ये दो चीज करने से आप अपने घर के या अपने जान पहचान के अपने प्रियजनों की हेल्प इमीडिएटली कर सकते हैं। अब इस मरीज को जब आप अस्पताल लेके जाएंगे तो आपको किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि आपने अभी हृदय मरम को दबाया है। ये जो आपने प्रेस किया सीपीआर देके, ये हृदय मरम था, यानी हार्ट की एक्टिविटी बढ़ाने के लिए।